असलकुम रमज़ान के बाद कोशिश ये कर रहे हैं कि थोड़ा तातुल रहे प्रोग्रामों के दरमियान वी के दरमियान और कोशिश कर रहे हैं कि ज़रा बीच में ऐसी चीज़ें भी आपसे शेयर करते रहें कि आप कहीं ये सुनते सुनते आम दर्द तंग ना आ जाए ना तो जैसे पहले भी मैंने अर्ज किया था कि अपने ज़ाती मुशाहद अपनी ज़ाती ज़िंदगी यहाँ के मामूलात उसके बारे में भी आपसे गुफ्तगु तो करेंगे ना दो एक दिन पहले ये वीकेंड था वीकेंड यहाँ कहते हैं जब जुम्मे की शाम से शुरू हो जाता है तो इस दफ़ा इस वीकेंड पर मैं बाबर खान की तरफ़ चला गया और तकरीबन अल्लाह आपका भला करे उन्नीस और नब्बे के बाद ये दो दिन ऐसे गुजरे मेरे और बाबर खान के जो तकरीबन अल्लाह आपका भला करे तकरीबन 25-26 साल के बाद ऐसा मौका मिला दोनों बिल्कुल घर में अलग थलग थे उसके बच्चे भी गए हुए हैं उसी तरह खाया पकाया बैठे बातें कि रात बहुत देर तक जागते रहे पाकिस्तान के फोन मिलाए चंद ऐसी हस्तियों से फोन पर बात हुई जिनके साथ अमेरिका में रहते हुए बहुत खुशगवार अच्छे पाकिज़ा मुक़दस तल्लुत रहे और वो संभाव अब वो अमेरिका में नहीं है पाकिस्तान में है बहुत अच्छा टाइम गुज़रा बातें करते रहे जब इंसान की बातें शुरू होती हैं तो मौजू कहीं से कहीं चला जाता है हर किस्म की जो है वो सियासत पर और दुनियावी मामला ज़ाती मामल उन पर गुफ्तु होती रही फिर जो यूट्यूब पर हम बैठकर देखते हैं चैनल देखते हैं तो वहाँ पर एक जो गुफ्तु हुई वो शिया और सुन्नी की गुफ्तु भी शुरू हो गई वो तो हमारी अपनी जाति से गुफ्तु थी और वहीं से मेरे जहन में ये बात आई कि आपसे ये बात शेयर करूँगा जैसे आप हम सब वाकफ़ हैं कि एक अज़ीम हादसे के बाद ये उम्मत जो है दो ग्रोहों में तकसीम हो गई और दो ग्रह में तकसीम होने के बाद वो ग्रोह भी आपस में और तकसीम से तकसीम होते चले गए एक अपने आप को हसन आश्री उम्मत का एक हिस्सा हसन आश्री एशिया कहलाते हैं दूसरा हिस्सा जो है वो अपने आप को सुन्नी कहलाते हैं ये हमारा मौजू बहस नहीं है और अल्लाह का शुक्र है जिन लोगों के जूते सीधे करने का जिन नॉलेजबल और बड़े क्या कहना चाहिए कुरान सुन्नत पर बुर रखने वाले लोगों के जूते सीधे करने का मौका मिला है उनसे यही सीखा है कि हमेशा उम्मत को एक जगह बुलाने इकट्ठा करने और प्यार की बात करना उम्मत हमारे लफ्ज़ों हमारे एक्शन से टूटने वालों में हमारा नाम नहीं आना चाहिए बात होती उसी वक्त मेरे जहन में आया कि इस मौजू पर भी हम वो बात यहाँ से निकली के टीवी चैनल्स पर बैठते हैं यहाँ पर देखते हैं एक किस्म के वो सतही किस्म के नहीं कहना चाहिए उन लोगों को जो आलिम दीन कहलाने के बाद अगर वो उम्मत को तोड़ने की बात कहता है वो इस्लाम के आलिम नहीं हो सकते दीन के आलिम नहीं हो सकते बहरहाल बहुत तशद्द है दोनों तरफ असनाशरी अली का जो ग्रुप है मुस्लिम वो भी और जो अपने आप को सुन्नी कहलाते हैं वो भी शियाने अली में भी देखें उनके भी फिर बहुत से गुरो दर गुरो तकसीम हो गए वो उनमें इमामिया बने उनमें जैदिया बने वल्ला आलम कौन कौन से बने इसी तरह जो अपने सुन्नी कहलाने वाले हैं वो भी तकसीम दर तकसीम हो गए आज अगर आप देख लें तो हम में से कोई बरेलवी कहलाने पर फख्र महसूस करता है तो किसी का तुर्रा इम्तियाज़ ये है कि वो देवबंदी है कोई अपने आप को अहिल हदीस कहला कर खुश होता है तो कोई जो है अपने आप को हमारे भी क्या क्या नाम हो, अला के अला के ना। हो गए अलग अलग चीज़ें हो गई हैं मगर कुरान और सुन्नत पर अगर हम गौर करें अल्लाह के पैगाम पर अगर हम गौर करें पूरे कुरान पर हम गौर करें रसूल अल्लात की तालीमात पर ग़ौर करें आप अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर गौर करें पूरे कुरान पर भी गौर करें हम जैसे लोग जिनके पास बहुत कम इलम है ना तो अल्लाह ने जो हमें दावत दी है वो अपनी बंदगी की दावत दी है पूरा कुरान पुरा जो भरा हुआ है वो अल्लाह की एक गुलामी तस्लीम करने पर और उसके आखिर रसूल की नबूवत तस्लीम करने पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर चलने की अल्लाह ने हमें दावत दी है रसूल सलातम की सुनत अगर हम देखें तो आपने भी हर किसी को ईमान लाने की दावत दी है देखिए और कोई दावत नहीं मिली हमें ना अगर हम गौर करें इन बातों पर कि जो पैगाम दिया अल्लाह ने अपने रसूल सलातम की तो अपने नबूवत पर वो यही था कि एक अल्लाह के बंदे के बंदगी बन जाऊ और फिर अल्लाह ने बनी इसराइल का हमें बताया कि होशियार रहना तुमसे पहले भी एक उम्मत थी जिसे मैंने मुंतखब किया पूरे जहान वालों पर फोकियत दी मगर वो भी तकसीम हो गए थे और फिर अल्लाह ने तफसील से बताया कुरान में कि वो तकसीम ग्रोह दर ग्रोह इसीलिए नहीं हुए कि हमारी हिदायत नहीं आई थी उनके हमारी हिदायत उनके पास पहुंच चुकी थी इंजील थी उनके पास जबूर थी उनके पास ये नहीं था खुदा का पैगाम नहीं था मगर वो हिदायत पाने के बाद जो मुख्तलिफ ग्रोहों में तकसीम हुए इस वजह से हुए कि वो एक दूसरे पर अपनी फोकियत कायम करना चाहते थे उन्हें दीन की खिदमत का शौक़ नहीं था उन्हें शौक़ ये था कि मेरे नाम का डंका कैसा बजेगा मैं जो ग्रोह बना रहा हूं उसका झंडा कैसे बुलंद होगा इस उम्मत को इस उम्मत पर चलने वालों को कुरान ने पहले ही ये दावत दी थी समझा दिया था आज भी मुसलमानों में जो लोग मुसलमानों को तकसीम कर रहे हैं उनके कितने बड़े बड़े नाम हैं हमें इनसे कोई सरोकार नहीं वो भी इसलिए नहीं कर रहे कि उन्हें कुरान सनत की तालीम का नहीं मालूम उन्हें सब मालूम है उस पुरानी उम्मत की तरह इस उम्मत में भी इन मौलवियों का इन जो अपने नाम खुद के केहलवाते हैं उल्मा का ला अपने साथ लगाते हैं उनका भी मतलब यही है कि किस तरह दूसरे पर अपनी फौकियाँ साबित करें हम इससे बचते हुए अपनी ज़िंदगी जो हमें गुजारनी है वो इस तरह गुजारनी है कि कुरान में अल्लाह ने फरमाया या मनु अल को मन फकूँ ए ईमान वालों आप इंडिविजुअल इनफराती तौर पर अपनी फिक्र करना जमाने में हमारे यहाँ क्या क्या फैला हुआ है उससे मुझे और आपको सरोकार नहीं होना चाहिए हम हर किसी को मालूम है कि अल्लाह के रसूल सलाम ने फरमाया जब हम इस जहान से जाएंगे आलम बरज़ में जहाँ भी होंगे अल्लाह ने और उसके रसूल ने उसके लिए कबर का इस्तेमाल किया है वो चाहे इस ज़मीन की खबर हो या आलम बरसक हो जो सवाल हमसे पूछे जाएंगे उसमें कहीं भी ये जिक्र नहीं है कि अल्लाह के फरिश्ते हमसे ये पूछेंगे कि आप सुन्नी हो या शिया हो वो सिर्फ ये पूछेंगे कि तुम्हारा रब कौन है तुम्हारा रसूल कौन है आखरत में भी जब अल्लाह के रसूल सलाम ने फरमाया कि कोई मुसलमान भी क़्यामत के दिन मैदान हशर में अपने कदम मिला नहीं सकेगा जब तक इन सवालों के जवाब ना दे ले और उनमें भी कोई सवाल ऐसा नहीं है जिसमें ये पूछा जाए कि आप भाई शिया हैं या सुन्नी हैं आप भाई वहाँी हैं देवबंदी हैं आप वहाब के पैरोकार हैं या किसी और शख्स के पैरोकार हैं आप बरेलवी हैं या एल हदीस हैं आप शिया हैं या सुनी हैं ये सब वो बातें हैं ये वो लाक हैं ये वो चीज़ें हैं जो हमने पैदा की अल्लाह के अल्लाह की एक दावत जो है वो सिर्फ ही है इस काल रब्ब असलम अपने रसूल इब्राहिम सलाम से कहा असलिम मुसलमान बन जाओ काब्बिलमीन तो रबीआलमीन में मुसलमान बन गया पूरे का पूरा ना तो मुझे और आप जैसे कम इलम लोगों को ये याद रखना भाई हर साल जब ये साल के ये महीने शुरू होते हैं ये पूरी बहस फिर शुरू हो जाती है अलग रहो रह इन चीज़ों से बाजी से नामों की तकसीम से मसलकों की तकसीम से इसका शरारत के अलावा कोई फ़ायदा नहीं है जो जो कुछ कर रहा है ल ना मालो ना वालकुमालकम उनके अमाल उनके लिए हैं आपके अमाल आपके लिए हैं मेरा अमल मेरे लिए है। फिर दोहरा तो रहा हूँ कुरान का हकुम यादीना मनु अलहन फुम ला कुम् ऐमान वालो अपनी जान की फिक्र करो किसी दूसरे की गुमराही तुम पर बिल्कुल असरअंदाज नहीं होगी अगर तुम हिदायत करो हम में से हर शख्स ये सोच ले कि मुझे अपनी फिक्र करनी है मुझे इन नामों के पखेड़ों में नहीं पढ़ना अब घड़ी घड़ी में मैं इधर नाम नहीं दोहराऊंगा हमें इन नामों के वक्त कौन सच्चा है कौन झूठा है तुम सच्चे हो हम सच्चे हैं इस बहस को छोड़ दो तो भाइयों। 1400 चौदह सौ साल से इसका कोई हल नहीं निकला अगले दस हज़ार साल भी इसका कोई असर नहीं निकलेगा अल्लाह मुझसे और आपसे ये नहीं पूछेगा अल्लाह ये पूछेगा कि मेरे अहकाम पर अमल करके मेरे पास हाजिर हुए हो या नहीं हो अ मैं ये देखूं कि मेरे रब ने जो मुझसे तकाजा किया है वो अपनी बंदगी का तकाजा किया है अपने अहकाम पर अमल कराने का तकाजा किया है अपने रसूल असलातम की सुनत मतहरा पर चलने का तकाजा किया है कुरान में अल्लाह ने फरमाया है कि मेरे रसूल की जिंदगी में बेहतरीन नमूना है तुम्हारे लिए ज़िंदगी गुजारने का और कामयाब होने का मुझे और आपको यह देखना है अल्लाह के आखिरी रसूल सलातम का उसवाए हसना क्या है और आपका उसवाए हसना कुरान की तशरी कुरान की तफसीर है मत पढ़ो इस शैतानी चुंगलों में मत फंसो बहुत शैतान बहुत खुश होता है इस बात पर जो इन झगड़ों में पढ़ते हैं डेढ़ डेढ़ घंटा बहस करते हैं टीवी के चैनल बहुत खुश होते हैं याद रखिए ये भी दुनिया के एजेंडों की तरह एक एजेंडा है मुसलमानों में तफरीक डालने का मुसलमानों को खूब डालने का मुसलमानों को एक दूसरे से अलग करने का अकल का इस्तेमाल करें हम लोग समझ कर चले इस दुनिया में जिस तरह फूंक-फूंक कर कदम रखते हैं ये फतन दौर है इस वक्त इस वक्त मुझे और आपको याद गिनु को रहा मुझे अपने आप को अपने बीवी बच्चों को उस आग से अल्लाह के उस अजाब से अल्लाह के उस गुस्से से बचने की फिक्र करनी है जो उसके रास्ते पर चलने ही से बचेंगे इन सारे बखेड़ों से बचें इन मौजुआत से बचें इन पर गुफ्तु से बचें इन पर फतवे देने से बचें एक दूसरे को नीचा दिखाने से बचें अपनी फिक्र करें कि मैं और मेरे घर वाले किस तरह ऐसा मुमकिन होगा कि हम जो है अल्लाह उस दिन सुरखरू हो सके अल्लाह के अल्लाह के दरबार में ना उसका एक ही तरीका है जो अल्लाह ने दावत दी है अपनी बंदगी की तरफ कि मेरे बंदे बनकर मेरे गुलाम बनकर आप ये ज़िंदगी गुजारो छोड़ दो इन सारे बखेड़ों को एक अल्लाह है एक रसूल है एक किताब है इस एक पर इस वहदानियत पर इस आखिरी रसूल पर इस आखिरी किताब पर मेरा और आपका मरूम ये है कामयाबी इसको छोड़कर दूसरे पखेड़ों में हम पड़ गए कुछ नहीं मिलेगा हाँ नफ्स को तस्वीन मिल जाएगी शरारती कामों में नफ्स बहुत खुश होता है घंटे लगा देते हैं हम पर मगर नमाजों का टाइम आता है गुजर जाता है कोई ख्याल नहीं आती महीनों गुजर जाते हैं अल्लाह के अल्लाह का कलाम खोल कर नहीं पढ़ते जिंदगी में कोई रमक नहीं है मेरी कि मैं इस्लाम पर अमल कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ मुझे फिक्र नहीं है मगर इन दूसरे बातों की बहुत फिक्र होती है फिर मेरी अर्ज है आपसे इन सब बखेड़ों को छोड़कर उस रास्ते की तरफ चलने की कोशिश करें जो कामयाबी का रास्ता है ऐ ईमान वालो यादीना मनु अलफम ला कुम तुम ऐ ईमान वालो अपने आप की फिक्र करो किसी दूसरे की गुमराही का तुम पर कोई असर नहीं करेगा अगर हम राय मेरा रब मुझे और आपको राय हिदायत जो अकेली राह है राहरात मुस्तकीम है मेरे रब की तरफ चलने का रास्ता है उस रास्ते पर चलने के लिए अकल शऊर अता फ़रमाए और अपनी अमली ज़िंदगी में अमल कर कर उस रास्ते पर गुज़र कर ये ज़िंदगी का रास्ता हम तय कर लें अल्लाह हमें उसकी तौफीक अता फ़रमाए और इस पर अमल करते हुए जो हम कुछ करें अल्लाह से कबूल फरमाए इल्ला अल बल واخر دعوانا ان يعني الحمد لله رب العالمين